अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे और चने। लाहौरी डिश है ये। इसकी रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। तो अभी फ़िलहाल मैंने जो है वो प्याज को कटिंग करा है। ये 3 छोटी छोटी प्याज थी, 3 से 4 अदद प्याज थी और ये 3 दरमियाने साइज़ के टमाटर थे। मैंने इनको इस तरह कट कर लिया। अब मैं इसको ब्लेंड करूँगी। अब हमने तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल गर्म होते ही हम इसमें अदरक लहसुन थोड़ा सा इसमें डाल दें। अच्छे से अदरक लहसुन भूनने के बाद हम इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था, तो मैंने आपको दिखाया था मसाला कि टमाटर और प्याज का, वो हम पेस्ट इसके अंदर इंटर कर देंगे और अब इसको चलाएंगे। अब ये मसाले को हम अच्छी तरीके से चलाएंगे और अब इसके अंदर हम तमाम मसाले ऐड करेंगे। पहले मैं इसके अंदर हल्दी पाउडर डालूँगी। ये देखें, इस चम्मच का मैंने इतना चौथाई हिस्सा लिया है हल्दी पाउडर का। मिर्चें में इसमें आप अपने जो है वो मसाले अपने हिसाब से डाल सकते हैं कि आप तेज़ खाते हैं या हल्का। ये मैंने मिर्च ली है 1 चम्मच। एक चम्मच ही मैंने धनिया पाउडर लिया है और ये मेरा पिंक सॉल्ट है। तो नमक भी आपके घर में जो यूज़ होता है वो आप अपने हिसाब से ही हस्बे ज़ायक़ा डालें। इसके बाद आप इसको अच्छे से चलाएं। अब ये मसाले इसमें पूरी तरीके से मिक्स हो चुके हैं। अब मैं इसको जो है थोड़ा पानी इसमें डाल के, ये अभी बहुत थिक हो रहा है ना, मैं इसमें थोड़ा पानी डाल के इसको जो है पकने के लिए रखूँगी, क्योंकि हमने इसमें कच्ची प्याज ली है तो हम इसको काफ़ी देर पकाएंगे ताकि जो प्याज की कचांद है वो चले जाए। ये देखें, अब मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है बहुत सारा और अब इसको जो है वो मैं पकने के लिए रख दूँगी। ये काफ़ी देर पकेगा क्योंकि, ठीक है। फाइनली कुछ देर बाद जो है ये मसाला हमारा देखें इस पोजीशन पर आ जाएगा, बिल्कुल इस तरह से। अब हम इसको अच्छे से मसाले को भूनेंगे और इसी वक्त भूनते हुए वक्त में हम इसमें जो है ये मैंने इसके कैप के अंदर थोड़ी सी हमने पिसा हुआ गरम मसाला लिया है, ये हम इस वक्त भूनते वक्त ऐड करेंगे। अच्छा, अब हम इसकी जो ग्रेवी बनाएंगे ना, उसके लिए हम कुछ इस तरह करेंगे। या तो आप जो क्यूब्स आती हैं चिकन क्यूब्स, आप वो ऐड कर सकते हैं, या तो आप इसमें यखनी डाल सकते हैं। तो मेरे साथ कुछ इस तरह से सीन था कि मैंने यखनी पहले ही पुलाव की जो यखनी होती है वो बना के उस तरह रखी हुई थी, तो मैं इसमें जो है मसाले में अब वो यखनी डालूँगी। ये मेरे पास यखनी रखी थी 1 गिलास और इसको जो है अब मैं इसके शोरबे में डाल दूँगी। यखनी मैंने इसमें मिला दी है और थोड़ी बर्फ़ हो रही थी, ये दिख रही होगी आपको, तो फ्रीज़र में रखी हुई थी इसलिए जो है वो थोड़ी बर्फ़ हो रही थी। अब मैं 3 से 4 अदद हरी मिर्चें मैंने कट करके रखी हैं, ये मैं इसमें डाल दूँगी ताकि हरी मिर्चों का एक अपना फ्लेवर आता है, बहुत यमी सा। अच्छा, अभी इसमें मैं छोले ऐड नहीं करूँगी क्योंकि मैंने उसको कुकर किया था तो वो बहुत अच्छी तरीके से जो है कुक हो चुके हैं। तो अभी इसको जो है मैं आराम से, यखनी डाली है तो थोड़ा यखनी में जोश आ जाए, फिर उसमें हम जो है वो छोले ऐड करेंगे, चने जो हमारे वाइट चने हैं। फाइनली अब ये मसाला जो है हमारा इस तरह का कुछ हो गया है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ठीक है, इतना हमें थिक रखना है ये। अब इसमें जो है वो हम क्या करेंगे, अपने वाइट चने ऐड करेंगे। और अभी हमने अंडे जो हैं वो बॉईल करने के लिए रख दिए हैं, एग बॉईल होते हैं, तो एग मैं इसमें फ्राई कर डालूँगी। आप चाहें तो ऐसे ही इसमें डाल सकते हैं, मैं जो है वो फ्राई करके डालूँगी क्योंकि मेरे घर में एग जो है वो फ्राई करे हुए पसंद करते हैं। अब इसको भी हम थोड़ा सा पकाएंगे और बस फिर हम स्टोव को बंद कर देंगे। फाइनली अंडे चने हमारे तैयार हैं। मैंने जो है वो इनको फ्राई करके एग्स को इसमें डाल दिया है और अब ये हमारा लास्ट इसका लुक है।